हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक लिथियम की बैटरी आई है ठीक होने के लिए। इन सेलों को हम बैलेंसर लगा के सारे सेल बैलेंस करेंगे यानी इक्वल करेंगे। मैंने इसमें एक अलग से BMS की किट डाली है जो सेल को एक समान चार्ज और एक समान डाउन करेगा। BMS के साथ लैपटॉप को कनेक्ट कर दिया है जिससे सेल के वोल्टेज और टेम्परेचर वैल्यू चेक कर लेते हैं।